यूपी के सोनभद्र गांव में दो ट्रक को आपस में टकराने से आग लग गई और आग लगने के कारण उस ट्रक को ड्राइवर को उसी ट्रक में जल कर मरना पड़ा, क्योंकि उस तरीका का व्यवस्था नहीं है हमारे भारत में। इस पर सरकार क्या एक्शन लेगी? क्या बीत रही होगी उस परिवार के ऊपर जिसके गार्जियन अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए लिखाने के लिए इतना मेहनत करके गाड़ी चला करके अपने बच्चे को पढ़ा रहे थे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सरकार इस पर एक्शन ले सके और उसके घर के परिवार को कुछ मुआवजा मिल सके।